हेलो मिस्टर जिसान, प्लीज पिक अप द कॉल। जिसान जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। आपकी कॉल की रिंग बज रही। जिसान जी, कृपया अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। आपके चाहने वाला का कॉल आया है। जिसान जी, आप किस काम में व्यस्त हैं? कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए। जल्दी से अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहता है। मिस्टर जिसान, प्लीज पिक अप द कॉल।